हेलो फ्रेंड्स, मैं बोल रहा हूँ दास और आप लोग देख रहे हैं राम इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आज एक नया वीडियो लेके हाजिर हूँ आपका पास, जो कि इन्वर्टर का है। जो इन्वर्टर मॉडल आपको दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं। इन्वर्टर मॉडल है EV900, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें बात करेंगे हम लोग जो चार्जिंग का प्रॉब्लम है, ठीक है। चार्जिंग का प्रॉब्लम, चार्जिंग कंप्लीट हो रहा है, इसमें चार्जिंग पूरा कंप्लीट हो रहा है, लेकिन मैं थोड़ा स्पीड बोल रहा हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो स्पीड जिसको समझ में आता है तो मैं धीरे ही बोल देता हूँ आपको, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस पर देख सकते हैं प्रॉब्लम ओके, और इन्वर्टर ओके है, कंप्लीट ओके है, इसमें कंप्लीट सब कुछ ओके है फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें ओके है, लेकिन तो प्रॉब्लम क्या है, ठीक है फ्रेंड्स। तो प्रॉब्लम है इसका आपका एकदम आसान सा प्रॉब्लम है, आपको दिखा देता हूँ। जो इसमें से चार्जिंग के वक्त आवाज़ आने लगता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आवाज़ आता है तो उसका प्रॉब्लम है, चार्जिंग के टाइम में आवाज़ आता है, आप सुन सकते हैं। इसे मैं सुनाने की कोशिश करता हूँ आप लोगों को। जैसे आपका इन्वर्टर ऑन होते समय कुछ आवाज़ देता है, उस टाइप का चार्जिंग के वक्त भी ये आवाज़ देने लगते हैं बहुत ज़ोर से, ठीक है। पंखा का तो आवाज़ आता ही है, लेकिन इसका एक्स्ट्रा आवाज़ आता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो वो आवाज़ कहाँ से आ रहा है इस वीडियो के, वही बात करेंगे हम लोग, ठीक है फ्रेंड्स। तो आवाज़ आता है ये ड्राइवर के, जो चार्जिंग के वक्त आवाज़ देने लगता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये ड्राइवर है जो कि आपका बहुत आवाज़ कर रहा है, मतलब जैसे कुछ अंदर में खराबी है उस टाइप से आवाज़ आ रहा है। लेकिन ये खराबी है, जो ट्रांसफार्मर है चार्जिंग भी परफेक्ट आ रहा है और आपका कार्ड भी कर रहा है, लेकिन आवाज़ थोड़ा ज़्यादा कर रहा है, ठीक है बस। तो इस ड्राइवर को हम लोग अगर चेंज कर देंगे, ये सुन सकते हैं आवाज़ थोड़ा कम गया, ये बाहर में आ गया आवाज़। इसमें जब बंद कर देता हूँ तो इसको आवाज़ बंद हो जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम लोग इस ड्राइवर को चेंज कर देंगे तो ये आवाज़ ऑलरेडी ओके हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये मॉडल है इसका, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये वीडियो आज इसी के ऊपर है। तो इस ड्राइवर को हम लोग चेंज करेंगे और इस आवाज़ को ठीक कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए मैं इसको ड्राइवर को चेंज कर लेता हूँ। हेलो फ्रेंड्स, तो मैंने इसको भी जो ड्राइवर था उसको मैंने चेंज कर दिया। फिलहाल ये था उसका ड्राइवर, तो देख सकते हैं मैंने चेंज किया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर था ये वाला पिंक कलर, और मैं यहाँ पर अभी ग्रीन कलर का एक ड्राइवर लगवा दिया। वो भी पुराना है, दूसरा सर्किट से मैंने खोल के लगाया हूँ, लेकिन ये अभी कुछ भी आवाज़ नहीं दे रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको एक बार, ये इन्वर्टर में है, ठीक है। तो इसको मैं पावर देता हूँ तो ये चार्जिंग आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। हेलो फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं ये अभी जो चार्जिंग हो रहा है, जो मेरा बैटरी फुल चार्ज है, इसीलिए ये आवाज़ अभी यहाँ पर सुन सकते हैं, कुछ भी आवाज़ नहीं है क्योंकि मेरा बैटरी भी फुल चार्ज है। तो इसलिए थोड़ा बहुत चार्ज हो गई है, बंद हो गया, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप लोग अगर इसी टाइप का प्रॉब्लम आता है तो इसको चेंज करके आप लोग इसका आवाज़ का कंप्लीट ठीक कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं इसमें कुछ भी अभी आवाज़ नहीं है। तो और एक बात, मैं आगे भी और एक बार वीडियो बनाऊंगा जो कि इसका चार्जिंग बहुत ही आसान तरीके से चेक कर सकते हैं। बहुत ही हेवी क्वालिटी का चार्जिंग आपको मिल जाएगा, जो भी मतलब मैं यूज़ करता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं एक मीटर लगा हुआ है एम्पियर का, ठीक है बस। तो ये मीटर किस प्रकार से मैंने कनेक्शन किया हूँ और ये पर क्या क्या ऑप्शन आता है, ठीक है फ्रेंड्स। और चार्जिंग के वक्त क्या इंडिकेट करता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो उसके लिए मीटर तो है ही, लेकिन मीटर के अलावा भी और एक प्रोसेस है जो कि आपका मीटर नहीं होने पर भी आप लोग चेक कर सकते हो चार्जिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और चार्जिंग का एम्पियर भी दे रहा है कि नहीं दे रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो उसके हिसाब से और एक वीडियो बनाऊँगा, ठीक है मैं। तो ये तो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगली वीडियो के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए।